घरेलू जानवरों और पक्षियों को जाने। भैंस, भैंस। हंस, हंस। बत्तख, बत्तख। मुर्गा, मुर्गा। सांड, सांड। याक, याक। ऊंट, ऊंट। गाय, गाय। गधा, गधा। कुत्ता, कुत्ता। बिल्ली, बिल्ली। बकरी, बकरी। मुर्गी, मुर्गी। डव, डव। घोड़ा, घोड़ा। शुतुरमुर्ग, शुतुरमुर्ग। तोता, तोता। सुअर, सुअर। खरगोश, खरगोश। भेड़, भेड़। कबूतर, कबूतर। तुर्की, तुर्की।